अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला की रहमत करम फजल और शुक्र के साथ जी आज को व्लॉग करते हैं जी शुरू। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह आप सब लोगों को खैरियत से रखें। तो अभी आ गया हूँ जी कैसे सुबह सुबह गंदम काटने। तो गंदम की कटाई शुरू हो गई है, तो हाथ लग चुका है अब गंदम को। तो देखें अभी सुबह का मौसम, बादल भी बने हुए हैं थोड़े थोड़े, लेकिन ये है कि सुबह का मौसम स्टार्ट हो गया। अब गंदम का मौसम मौसम बहुत मज़े का है। सुबह सुबह तीतरों की आवाज़ आ रही है, ब्लैक तीतर बोल रहे हैं। ये जी गंदम की कटाई स्टार्ट है, बस थोड़ा सा कटा है अभी, थोड़ी सी जगह कटी है, तो इतनी हुई नहीं है अभी, थोड़ी सी हो रही है। देखें थोड़ी सी और जगह रह गई है, तो काट के फिर चलते हैं। रमज़ान है क्योंकि रोज़ा रखा हुआ है तो थक जाता है बंदा। क्या चढ़ा हुआ है? साढ़े बजे
अल्हम्दुलिल्लाह जी, काट लिए काफ़ी। तो अभी बस जा रहे हैं घर, क्योंकि गर्मी काफ़ी तेज़ हो गई है। तो रोज़ा रख के अब ज़्यादा देर, इससे ज़्यादा देर बंदा काट नहीं सकता। तो काफ़ी काट लिए, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो
ये यहाँ से वहाँ से शुरू किए यहाँ तक, उधर आगे भी काटी है, मैं वो भी दिखाता हूँ आपको आगे उधर। आज फास्ट डे था ना, इसलिए थोड़ा जल्दी ख़त्म कर रहे हैं। मौसम तो अच्छा है, बादल बने हुए हैं, हवा चल रही है, लेकिन ये है कि बस कर दी अभी, कल बाकी कल काटेंगे अब।